बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आने वाले मज़ीद 48 से 72 घंटों के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा? मौजूद मगरबी और मानसून हवाओं के ज़ेर असर मुल्क के कौन से इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश का इम्कान है? बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा मौसमियात की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। ताहम इस दौरान मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मानसून बारिशों की शिद्दत में वाज़ेह तौर पर कमी देखने को मिलेगी। ताहम इस दौरान कश्मीर, गिलगित खैबरपख्तूनख्वा के मगरबी इलाकों में तेज़ आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि इस दौरान जनूबी पंजाब, शुमाल मशरक़ी वस्ती पंजाब, जनूबी बलूचिस्तान और सूबा सिंध में सिर्फ चंद एक मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान बन सकता है। तफसीलात के मुताबिक आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान डेरा इस्माइल खान, मानसरा, एबटाबाद, कोहिस्तान, वज़ीरिस्तान, अंगू, डेरा इस्माइल खान समेत खैबरपख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि इस दौरान लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खेतो पटवार, अटक चकवाल, जालम, नारवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मरीबाउद्दीन, हाफिजाबाद, मियांवली, फैसलाबाद, सरगोदा, साहिवाल, झंग, चनोट, लिया, भक्कर, फतेहपुर, चौकाज़म, मुल्तान, पाकपतन, ओकाड़ा, कसूर समेत पंजाब के ज़्यादातर शुमाली, वस्ती और मगरबी इलाकों में तेज़ आंधी और गरज चमक के साथ 20 से 25 मिलीमीटर से लेकर 50 मिलीमीटर तक तूफ़ानी आंधी और गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। जबकि आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान बारिशों का असल फोकस कश्मीर, गिलगित खैबरपख्तूनख्वा समेत पंजाब के शुमाली, वस्ती और मगरबी इलाकों पर रहेगा, जबकि इस दौरान ज़्यादातर मकामात पर अच्छी बारिश का इम्कान है। इस सिस्टम के बाद 15 जुलाई से लेकर 18 जुलाई के दौरान पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा, जबकि इस दौरान हव्स की शिद्दत में वाज़ेह तौर पर कमी होने का इम्कान है। तमाम बड़ी खुशखबरी ये है कि 19 जुलाई से बारिशों का एक और नया सिलसिला दाखिल होगा, जो वक्फे से 25 जुलाई तक जारी रहेगा, जिसके ज़ेर असर खासकर मानसून बारिशों के इस ताकतवर सिलसिले के ज़ेर असर कश्मीर, गिलगित खैबरपख्तूनख्वा समेत पंजाब और बलूचिस्तान और सूबा सिंध के बेशतर इलाकों में तेज़ आंधी और गरज चमक के साथ बारिश